अस्सलाम वालेकुम, वी आर बैक टू अनदर व्लॉग। मैं हूं सुहेल मोहम्मद और आप देख रहे हैं सुहेल फूड टाइम चैनल। और आज हम जा रहे हैं फिश वाली शॉप में, जहाँ पे फिश भी मिलते हैं, फिश भी मिलती है, नान वगैरह चिकन वगैरह मिलती है। ये मेरा कज़न बहादुर है और वहाँ पे मेरा भाई जुवेद है। और हम चलते हैं, सामने हमारे सामने दुकान है के पास फिश खाने सेटअप यहाँ पे बनाया हुआ है। और ये मेरा कज़न बहादुर है, यहाँ पे टेबल में बैठा है। और ये मेरा भाई जुवेद है और हम आपको दिखाते हैं इनकी फिश वाली शॉप। ये रस्के वाले भाई हैं, मेरे चैनल के फैन हैं, जो कह रहे हैं मेरी वीडियो डाल दें। यहाँ पे हमें हमारे फैन भी मिल गए हैं। दुनिया में होती है तो मिलती वफा। मलिक बिलाल जख्मी देखिए यहाँ पे ऐसे सेटअप बनाया हुआ और हम यहाँ पे ऑर्डर देने वाले हैं। और ये मेरा कज़न है और हम बैठ गए पीस ऑर्डर किया, हमारा पीस बन रहा है। और ये मेरा कज़न है जो आपको कुछ कहना चाहता है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है, तबीयत है? ठीक है। तो आज हमें माशाल्लाह मलिक सुहेल ने खर्चा किया और हमें पीस खिलाने आए हैं। आज भाई, आज मैं आपको दावा देता हूँ। आज मलिक सुहेल ने दावा किया माशाल्लाह। ये हमारे जुवेद भाई हैं साहब, ये मेरे जुवेद भाई हैं जो बहुत खुश है, जो अभी पीस खाने की इंतजार में बैठे हैं। इंतजार में कब से पेट में चूहे दौड़ रहे हैं इसके। हमारा ऑर्डर आ गया, ये देखें आदमी लेके आ, देखें गाइस ये पीस लेके आ गया। ये आदमी कैसे यहाँ पे काम करते हैं, देख सकते हैं आप। यहाँ पे हमारा खाना आया हुआ है और हम आपको खाने के बाद मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। 2000 years later. यहाँ पे बहुत मज़ा आया, हमने खाना खा लिया है और इन्होंने बहुत अच्छा प्रोडक्ट कर दिया, बहुत अच्छी सर्विस दी। और मेरा कज़न बैठा है जो मोबाइल पे गप्पे शप्पे लगा रहा है। और मेरे इस व्लॉग के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू।